ओह! तो यार आज दो खबर है मेरे पास, एक बुरी खबर और एक अच्छी खबर। तो पहले मैं सुनाऊंगा अच्छी खबर। अच्छी खबर ये है कि मेरी पल्सर जो मॉडिफाई है जोंगा जोंगा के लिए एक ब्रॉड टायर मिल गया मुझे, मेरे दोस्त ने दे दिया है टायर, उसके पास पड़ा हुआ था। और दूसरी बुरी खबर ये है कि मेरी जो पल्सर 220 है उसके इंजन से आवाज आ गई, साउंड आ गई, मतलब एक कुछ टूटने की साउंड मैं भी आपको सुनाऊंगा। अब मैं पहले उस बुरी खबर को ही देखता हूँ, साली को है क्या अंदर इसके मामला। और फिर उसके बाद मैं जाऊंगा अपनी शॉप में जहां मैंने अपनी जोंगा को खड़ा किया हुआ है। एलॉय व्हील मैंने बाहर निकाल के मस्त धो के चमका दिया है। अब उसको साफ करके उसमें दोबारा से सिल्वर पेंट करूंगा, लगे हाथ साथ साथ पेंटिंग हो जाएगा एलॉय व्हील में। और उसके बाद उसमें ब्रॉड टायर लगेगा। क्या जहर लुक आएगा मैं आपको दिखाऊंगा। मैं पल्सर को देखता हूँ, आपको भी दिखाता हूँ पल्सर में हुआ क्या है, इंजन से आवाज क्यों आ रही है, इंजन से मैग्नेट कवर से कहाँ से आवाज आ रही है, तो बताता हूँ मैं आपको। और आवाज़ों को कैसे पहचानते हैं मैं भी आपको बताऊंगा। टायर साइज, टायर के बारे में कुछ थोड़ा बताऊंगा, जो भी आपसे शेयर करूंगा। तो चलो आगे बढ़ते हैं फटाफट। पल्सर 220 का अगला टायर, इसका जो साइज है वो है 90-90-17, यानी कि लगभग इसके बराबर। और पल्सर 220 में पिछला टायर ब्रॉड आता है, 120 नंबर का टायर, जो कि होता है लगभग इतना चौड़ा। ये ऐसा लुक आता है इससे। और इसका साइज जो है वो होगा 120-80-17 या 120-90-17, लगभग ऐसा कुछ होता है। हम इसमें पल्सर 220 में 120 के बाद 130 का 140 का टायर भी लगा सकते हैं इसी रिम में। हमको रिम चेंज नहीं करना पड़ेगा, यानी कि एलॉय व्हील। तो मेरे पास जो टायर पड़ा है, जो मुझे मेरे दोस्त ने दिया है, वो है 130 नंबर का टायर। 130 नंबर का टायर मुझे अपनी बाइक में लगाना है, तो उसके लिए रिम पुराना वाला ही चाहिए। बट पहले मैं इसका, अब जो आवाज़ का है मैं आपको अभी इसकी आवाज़ सुना देता हूँ क्या है, कैसी आवाज़ आ रही है इससे। तो ये चाबी ऑन और इंजन ऑन और सेल्फ लगा। आवाज़ खराब होने के बाद तब से गाड़ी चलाई नहीं, क्योंकि मुझे डर लग रहा था कहीं इंजन के अंदर कुछ बोल्ट वोल्ट टूट गया, ऐसा लग रहा है। तो टूट जाएगा तो गाड़ी का जो हमारा इंजन का डैमेज हो जाएगा। तो इसका मैग्नेट को खोल लेते हैं। तो ये है इसका मैग्नेट कवर जो मैंने खोल दिया। इसमें ये एक वो लगी होती है रॉड टाइप की, जो ये मैग्नेट कवर की गरारी को ऐसे करके सपोर्ट देती है। जैसे कि ये देखोगे आप, ये यहाँ पर सेल्फ है, सेल्फ इधर सेल्फ की गरारी है और ये मैग्नेट कवर की गरारी। तो जहाँ तक है इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, मैं इसको भी देखता हूँ। अभी तो कुछ टूटा हुआ दिखा नहीं इसमें। अब मैग्नेट कवर खोलना है। मैग्नेट कवर खोलने के लिए चाबी लगेगी स्पेशल। इसका मैग्नेट कवर इसका बाहर निकल गया है, मैग्नेट भी बाहर निकल गया। ये कटोरा, ये पंजे से हमें खोलना, बाहर खींचना पड़ता है। उसके बाद पंजे को खोलने के बाद ये बाहर निकल जाएगा। ओहो, जो मैंने सोचा था वही हुआ। इसके बोल्ट जो है वो टूट गए हैं यहाँ पे। तो ये बोल्ट जो इसमें ये टूटे हुए दिखाई दे रहे हैं आपको, ये देखो, ये 3 बोल्ट होते हैं। एक पहले ही टूट गया था, तो मैंने उसको 2 पे ही रोका था। तो क्या हुआ कि वो 2 जो बोल्ट लगे वो शायद लोड झेल नहीं पाए उसका और टूट गया। तो टूटने के बाद यही जो था आवाज़ कर रहा था। बाकी गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है। अगर अब मैं इसको ऐसे हटा भी दूँगा तो भी ये गाड़ी चल जाएगी। इसकी वन वे गरारी है। तो इसकी जो मैग्नेट में अब जो ये है, पहले ये टूटे हुए बोल्ट को निकालना पड़ेगा, वेल्डिंग वाला इसको निकालेगा और टूटे बोल्ट लाके फिर नए स्क्रू इसमें लगेंगे और फिर तब जाके ये सक्सेस होगा। तो यार गोलियों का सेट रिपेयर होके आ गया है। मैंने गोलियां, जो मैग्नेट कवर था, मैग्नेट कवर से टूटे हुए बोल्ट निकलवा दिए। मैं रुद्रपुर गया हुआ था, निकलवाए। पहले वेल्डिंग से निकालने की कोशिश करी, लेकिन बोल्ट बहुत अंदर फंसे थे, वो वेल्डिंग से निकले नहीं। फिर क्या किया, जो बोल्ट होते हैं, बोल्ट के साइज़ से थोड़ा सा कम साइज़ की बिट से हमने ड्रिल से
पूरा आर पार होल कर दिया। उसके बाद उसकी बची कुची चूड़ी को मैंने छुटा दिया। तो सारे बोल्ट निकल गए। मैं नए बोल्ट भी खरीद के ला गया 3, जो कि टूट गए थे। तो 2 टूटे थे, एक पहले टूट गया था। तो तीनों निकलवा दिए। अब नए तीनों बोल्ट लगेंगे इसमें नए, और फिट करते हैं वो उनमें गोलियाँ, और उसके बाद हम गाड़ी को ओके करके स्टार्ट करते हैं। अपलोड करूँगा वीडियो की सेल्फ की गरारी, वन वे गरारी सेल्फ में कैसे फिट करते हैं। और उस वीडियो में आप देखोगे तो जुड़े रहिए मेरे साथ। सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बेल आइकन जरूर प्रेस करना कि सेल्फ में काम कैसे करना है। इसको फुल टाइट करना है। अगर ये ढीला हो जाएगा तो अंदर खुल जाएगा और इंजन को डैमेज कर देगा। तो बाइक पूरी पैक हो गई है, मैंने पूरी फिट कर दी है। अब मैं एक बार स्टार्ट करके दिखा देता हूँ कि अब वो आवाज़ आ रही है नहीं। वैसे तो अब आई है नहीं वो आवाज़।